नमस्कार मित्रों। उत्तराखंड अपर निजी सचिव जिसकी टाइपिंग की परीक्षा कल से यानी 25 नवंबर से प्रारंभ हो रही है। जो भी विद्यार्थी मेरे छोटे भाई बहन या बड़े भाई बहन, मेरे छोटे और बड़े भाई बहन इस परीक्षा में सम्मिलित हो रहे हैं, ऐसे प्रत्येक अपने छोटे और बड़े भाई बहन को मैं शुभकामनाएं देता हूं और प्रार्थना करता हूं परमपिता परमात्मा से कि आप सभी लोग टाइपिंग में पास होकर आएं। इसी के साथ साथ कुछ बेसिक बातों का आपको ध्यान रखना है टाइपिंग में शामिल होते समय और टाइपिंग में शामिल होने के बाद भी। जब आप टाइपिंग में शामिल हों तो पहला तो ये कि आप समय से पहले पहुंच जाएं, ठीक। और जो भी आपको खाना पीना है थोड़ा बहुत खा पी लें। जब आप अंदर पहुंचें और आप जब टेबल पर बैठ जाएं, आप अपनी कुर्सी पर बैठें, तो अपने कीबोर्ड की जो की होती हैं उन की को सभी को एक एक करके चेक कर लें। चेक क्यों कर लें? क्योंकि कभी कभी क्या होता है, जो लोग पहले दिन शामिल हो रहे हैं, कभी कभी कीबोर्ड बहुत पुराने संस्थाओं में रखे होते हैं और उनमें धूल मिट्टी के कण अंदर जाने से वो अटकने लगते हैं। तो आप प्रत्येक की को प्रेस करके देख लें कि कोई की ऐसा तो नहीं है कि हमने दबाई और वो दबी रह गई, उठ नहीं रही है। कभी कभी हम टाइप, जब वो डेमो देते हैं ना, हम सोचते हैं डेमो जब मिलेगी तब इसको चेक कर लेंगे, लेकिन डेमो लेते समय भी हम उसको टाइप करके देखते हैं। कभी कभी जितनी देर हम टाइप कर रहे हैं तो एक या दो की रह जाती है चेक होने से। तो प्रत्येक की को एक एक करके आप प्रेस करके देख लें कि वो दब के रुक तो नहीं रही, वो ऊपर समय से आ रही है या नहीं आ रही है, ये चीज़ देख लें, ठीक। जब आपकी डेमो स्टार्ट हो तब भी मेरी तो राय आपको ये है कि आप टाइप बाद में करके देखें। पहले आप ये देख लें कि जब मैंने कै दबाया तो क्या उससे कै ही छपा या कोई और व्यंजन तो नहीं छपा। उससे क्या होगा, उससे ये होगा कि आपको पता चल जाएगा कि जो कीबोर्ड आपको चलाना है, जैसे कुर्तीदेव आपके यहाँ है तो कुर्तीदेव ही छप रहा है कि नहीं छप रहा, कोई और तो नहीं लग गया धोखे से, क्योंकि गलती किसी से भी हो सकती है। दूसरी बात, जो न्यूमेरिक की है, जो एक तो 1 2 3 4 ऊपर आते हैं आपके कीपैड से ऊपर, एक साइड में आते हैं जिन्हें नमलोक की बोलते हैं। तो उसकी नमलोक की आपका काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, 1 2 3 4 ऐसे करके जो है वो काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे, तो उसका भी देख लें आपका नमलोक चल रहा है कि नहीं चल रहा है। कैप्स लॉक आपका ऑन है, ऑफ है, क्या है, ठीक। एक दो आप जब आप ट्रायल में आएंगे तो एक दो कोड लगा के भी देख लें कि कोड आपके प्रॉपर काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ठीक। ये चीज़ आपको बेसिक बेसिक बातें ध्यान रखनी है। दूसरी बात, आपको होपलेस बिल्कुल नहीं होना है कि आप होपलेस हो गए, अरे मेरी तो टाइप नहीं निकल रही। होपलेस आप कब होगे? पहली बात, जब आप टाइपिंग में बैठेंगे तो पहले मिनट जब आपकी टाइपिंग शुरू हो रही है तो आप बहुत तेज़ी से टाइप नहीं करेंगे। कि कभी कभी क्या होता है कि हम जैसे ही बैठे, हमने टाइपिंग बहुत तेज़ी से की, और जब हमने टाइपिंग तेज़ी से की तो चूंकि वहाँ जाकर हमारे ऊपर प्रेशर है और कीबोर्ड भी कोई नया है, दूसरा है, तो उसमें हम बैक स्पेस ज़्यादा यूज करते हैं। तो आपको बैक स्पेस, अब आप धीरे धीरे करेंगे तो बैक स्पेस आपको कम यूज करना पड़ेगा। जब आप कम यूज करेंगे तो आपका जो हाथ है वो अच्छे से चलना स्टार्ट हो जाएगा। तो पहले मिनट जब आपको टाइप करनी है तो थोड़ा संभल के टाइप करनी है ताकि आपसे गलतियां कम हो। जब पहले मिनट आपसे गलतियां कम होंगी तो अगली बार अगले मिनट में या 1.5 मिनट बाद आपका जो हौसला है वो थोड़ा और उठेगा। आपको आप तेज़ी से टाइप करेंगे और इतनी भी तेज़ी से नहीं करनी है कि आप तमाम गलतियां कर दें। तो आपको मीडियम चलना है। ऐसा ना हो कि आप शुरू शुरू में बहुत तेज टाइप किया आपने और आपसे गलतियां बहुत ज़्यादा हुई, बैक स्पेस बहुत यूज करना पड़ा और फिर आप होपलेस हो गए, बोले अरे मेरी तो टाइप ही नहीं निकल रही। तो आप लोगों को संयम से काम लेना है। कीबोर्ड की प्रत्येक की को आपको चेक कर लेना है। बाकी कोई दिक्कत है कीबोर्ड में तो वहाँ जो लोग होंगे उनसे आप कह के उसको चेंज करा सकते हो, ठीक है। तो इन छोटी छोटी बेसिक बातों का ध्यान रखना है और मेरा विश्वास है कि आप जितने लोग भी टाइपिंग में बैठ रहे हो
सभी लोग पास होकर आओगे। और एक बार पुनः मैं आप सभी को शुभकामनाएं देता हूं और परमपिता परमात्मा से प्रार्थना करता हूं कि टाइपिंग में आप सारे ही विद्यार्थी पास होकर आएं, ऐसी कामना करता हूं। धन्यवाद।